चलिए अपना नाम बताइए तो। अमन कुमार सिंह। और कितना रिपोर्ट आया आपका, कितना स्पीड गया है? 49 वर्ड्स पर मिनट। 49 वर्ड पर मिनट। और एक्यूरेसी कितना गया है? 94%। तो देखिए जैसा कि इससे पहले टेस्ट हुआ था, तो देखिए सबका रिजल्ट आ चुका है और अभी तक बच्चे अच्छे परफॉर्म कर रहे हैं। तो आप अपना नाम बताइए। संजीत प्रकाश। संजीत प्रकाश। और आपका स्पीड आज का क्या रहा है? 37। और एक्यूरेसी कितना गया है? 98%। 98%। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए तो देखिए, चलिए आप अपना नाम बताइए। अभिषेक आनंद। अभिषेक आनंद। और आज आपका कितना स्पीड गया है? 41। 41 इंग्लिश में 41 गया है ना? हाँ हाँ। और एक्यूरेसी 98.96। ठीक है, चलिए वेरी गुड। चलिए और अभी आप लोग को दिखाते हैं रिजल्ट अभी। चलिए आपका कितना गया स्पीड? 34। 34। एक्यूरेसी 97। 97%। चलिए और भी इधर विद्यार्थी कुछ लोग बैठे हुए हैं। चलिए आप अपना नाम बताइए। सुप्रीत महतो। और आपका स्पीड? 33। 33। और परसेंटेज कितना गया है? 98। 98.13। चलिए तो लगभग लगभग विद्यार्थी आज मेरे यहाँ से सभी अच्छे परफॉर्म कर रहे हैं। चलिए एक और कैंडिडेट है, आप अपना स्पीड बताइए। 38 सर। 38। ठीक है। चलिए चलिए और भी देखते हैं और भी कितने लोग पास किए आज। चलिए आप अपना नाम बताएंगे। गौतम कुमार। हंस के बोलिए थोड़ा सा। गौतम कुमार। चलिए आज आपका स्पीड कितना गया है? 35 वर्ड पर मिनट। और एक्यूरेसी कितना है? 99.1%। 99.1%। चलिए बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस है आपका।